अरे ईंट से जुड़ी ईंट को दीवार कहते हैं। अरे ईंट से जुड़ी ईंट को दीवार कहते हैं और सिंगर जैसे लड़के को दिलदार कहते हैं। जान देना डीजे अमित खंडराज, डीजे अमित खंडराज, डीजे अमित खंडराज, गांव सरारी, ग्राम पंचायत मदेश। अरे भाई ओ दो ही किस ले जा रे, दो ही किस दे जा कैसे भूलेंगे ओ दो किस होठा पर ले भाई बोला भाई by DJ Akshay Meena। छोरी तारा वोटा सु पानी रे टपके by DJ Akshay Meena। ओ सिंगर तन देखा
अक्षय मीणा